हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तबीयत खराब है, सर्दी जुकाम हो गया है। उफ, सर्दी जुकाम एक इरिटेटिंग बीमारी है जिसमें मरीज बहुत अजीब और बेचैनी महसूस करता है। सर्दी जुकाम में नाक बंद हो जाती है, गले में दर्द होता है, बुखार सा भी लगता है। ऐसे में लगता है काश कोई ऐसी दवा मिल जाए कि तुरंत कुछ तो आराम आ जाए। ऐसा माना जाता है कि सर्दी जुकाम 3 दिन तक तो रहता ही है, लेकिन ये 3 दिन एक हफ्ते जितने लंबे लगते हैं। सर्दी जुकाम मौसम बदलने पर होता है और इन दिनों सभी अस्पतालों और दवाइयों की दुकानों पर सर्दी जुकाम की दवाई लेने के लिए लोगों की भीड़ लगी रहती है। एलोपैथिक दवाइयों से इंस्टेंट आराम तो आ जाता है, लेकिन इन दवाइयों से कफ अंदर सूख जाता है और फिर हल्का सा भी इन्फेक्शन आसपास होते ही फिर से सर्दी जुकाम लग जाता है, खासकर बच्चों को। इन दवाइयों से सुस्ती भी बहुत आती है। ऐसे में कामकाजी लोगों के लिए इन दवाइयों को लेना मुसीबत का सबब बन जाता है और सुस्ती के चलते अच्छे से अपने काम नहीं कर पाते। सर्दी जुकाम के लिए अगर घरेलू उपाय अपनाए जाएं, जो सालों से दादी नानी अपना रही हैं, तो इससे सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाएगा और सुस्ती भी नहीं आएगी। आज इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ घरेलू उपायों के बारे में जानते हैं जिन्हें अपनाकर आप इस परेशानी से पीछा छुड़ा पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। इन घरेलू उपायों में सबसे ऊपर नाम आता है हल्दी वाला दूध। जैसा कि आप जानते हैं, हल्दी एक एंटीबायोटिक और एंटीऑक्सीडेंट है। हल्दी वाला दूध सिर्फ चोट लगने पर होने वाले दर्द को कम करने के लिए नहीं, बल्कि सर्दी जुकाम से छुटकारा दिलाने के लिए भी लाभदायक होता है। दूध को गर्म करके उसमें थोड़ी सी हल्दी और चीनी मिलाएं और सोते समय पी लें और फिर ढककर सो जाएं। ये दूध पीने के बाद कुछ खाएं या पिए नहीं, इस बात का खास ध्यान रखें। हल्दी वाला दूध कोल्ड और कफ से आराम दिलाएगा। ये उपाय बच्चे और बड़ों सभी के लिए लाभकारी है। अगला उपाय है अदरक। अदरक की गर्म तासीर इसके इस्तेमाल के बाद शरीर में गर्माहट पैदा करती है, जो जुकाम को कम करने में मदद करती है। अदरक की वजह से बंद नाक भी खुल जाती है। आप चाय में तुलसी और अदरक मिलाकर बनाएं और गरम गरम सिप सिप लेते हुए पी ले। आहा, चाय पीने का मजा भी आएगा और उसी वक्त आप आराम भी महसूस करेंगे। अगला उपाय है तुलसी। तुलसी एक पूजनीय पौधा है जिसे हर घर में पूजा जाता है। ऐसा माना जाता है जिस घर में तुलसी का पौधा होता है उस घर में नेगेटिव एनर्जी नहीं होती। नेगेटिव एनर्जी दूर करने के साथ साथ ये सर्दी जुकाम के लिए बेहतरीन उपाय है। आप एक कप पानी उबालें, उसमें कुछ तुलसी के पत्ते, अदरक डालें और अच्छे से उबालकर काढ़ा बना लें। जब पानी उबल कर आधा हो जाए तब आंच बंद करें और गरम गरम सिप सिप करके चाय जैसे पी लें। आपको आराम महसूस होगा। अगला उपाय है शहद। जैसा कि आप जानते हैं, शहद मिठास से भरा होता है, साथ ही स्वास्थ्य के लिए गुणकारी भी होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट सर्दी जुकाम से आराम दिलाते हैं। 1 गिलास दूध गर्म करें और उसमें ऑर्गेनिक शहद डालें और मिक्स करें। अब इसे रात को सोने से पहले पी लें। ये आप रोज में पिए, इससे सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे और आपको ताकत भी मिलेगी। अगला उपाय है गर्म पानी। आप जब भी पानी पिए, पानी को गर्म करके पिए, इससे कफ भी पिघलेगा और आराम भी आएगा। एक और प्रसिद्ध उपाय है नमक पानी से गरारे। 1 गिलास पानी गर्म करें और उसमें आधे चम्मच से थोड़ा ज्यादा नमक डालें और मिक्स करें। अब इससे गरारे करें। पानी इतना गर्म हो जितना आप सह सको। दिन में 2 से 3 बार आप गरारे करें, इससे आपको आराम आएगा। इस बरसों पुराने नुस्खे को जरूर अपनाएं। तुलसी के रस और अदरक के रस को मिलाकर पीने से भी आराम आएगा। दोस्तों, इन उपायों को अपना कर देखें, आपको आराम भी आएगा, सुस्ती भी नहीं चढ़ेगी और साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। चलिए मिलते हैं जल्दी ही ऐसे ही सेहत से भरे वीडियो में, जिसमें आपकी सेहत से जुड़ी परेशानी से छुटकारा दिलाने के लिए घरेलू उपायों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने परिवार और दोस्तों को शेयर करें, ताकि आपके साथ साथ वो भी बिना दवाइयों के सर्दी जुकाम से छुटकारा पा लें। धन्यवाद। नमस्कार।